नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार 24+ और मैं हूं आपका दोस्त हनी। अगर बात करें मोटिवेशन की तो आजकल बड़े से बड़े मोटिवेशनल कोच आप लोगों के बीच में लगातार सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं, लेकिन आज मैं आपको मिलवाने जा रहा हूं अविनाश आनंदा जी से, लीडरशिप एंड मोटिवेशनल एंड हैप्पीनेस गुरु जिनको कहा जाता है। अविनाश आनंदा जी का सिर्फ शुरू से यही मानना है कि जितना हो सके अपने जीवन से डिप्रेशन को हटाइए, क्योंकि एक कहावत है कि दुख में ना कोई और सुख में सब होते हैं। उसी बात को अविनाश आनंदा जी ने अपनी लाइफ में उतारा और 250 से भी अधिक कंट्रीज के लोगों ने, अमेरिका, यूरोप में किसकी बात करूं, ऐसा कोई देश नहीं जो अविनाश आनंदा जी के नेतृत्व में उन्होंने अपना ज्ञान ना लिया हो। और जो भी अविनाश आनंदा जी से जुड़ा है उसने आपकी लाइफ के अंदर से डिप्रेशन को उठा के बाहर फेंक दिया है। जी हाँ, आज मैं आपको मिलवाने जा रहा हूँ समाचार 24+ के माध्यम से अविनाश आनंदा जी से, जो कि बहुत बड़े लीडरशिप गुरु कहलाते हैं। और आज वो बताएंगे किस तरीके से एक छोटे से मोटिवेशन से आप अपनी लाइफ से डिप्रेशन का शब्द बाहर निकाल के फेंक सकते हैं। और अगर मैं बात करूं एनर्जी की, जो हमारे ह्यूमन बिहेवियर के अंदर एनर्जी होनी चाहिए, वो किस तरीके से अविनाश आनंदा जी के जो बातों से आप लोग अपनी बॉडी के अंदर, ह्यूमन बिहेवियर के अंदर और इस भारत देश का नाम रोशन करने के लिए एनर्जी आप लोग लेके आ सकते हैं, आइए मैं आपको मिलवाता हूँ लीडरशिप गुरु अविनाश आनंदा जी। हाय, माय नेम इज अविनाश आनंदा। आई टीच लीडरशिप एंड हैप्पीनेस to over 250 companies in 25 countries. I've trained over 500,000 people face to face. Also, I've trained over 1,000,000 people online on various aspects of behavioral sciences. So anyone who wants to be happy in life, anyone who wants to be a leader of their own life and live life on their own terms, that's what I teach. What the trick you apply to be happy ourself and other people's? There's no trick that I apply. There's a system. The way that I suggest that people be happy is that people navigate through the challenges of life. See, dunya mein, zindagi mein bahut hi kathinaiyan aati hain, dikkatein aati hain. इन दिक्कतों का सामना करना और उसे आगे बढ़ना, ये जो काबिलियत है ये लोगों में होनी चाहिए। सो आई टीच पीपल हाउ टू हैव द स्किल्स। सो देयर आर थ्री थिंग्स, दिस माइंड सेट्स, स्किल सेट्स एंड टूल सेट्स। इसको हम कहते हैं विल, स्किल एंड थ्रिल। इफ यू नो हाउ टू डू दिस, यू विल बी एबल टू हैंडल एनीथिंग दैट कम्स टू योर लाइफ। Because life is not life without problems. Life is not life without challenges. It's about how you handle those challenges. How to be a kamal in the kichad. How to be a lotus in the muddy pond. That's the idea. And that's what I teach. And I have a system and a framework for teaching that. It's called meta-mind alignment. How should we respond to the situation? How can we bounce back? See, samundar ki lehre hoti hai na. Kabhi khushi, kabhi gham. Sometimes happiness, sometimes sadness. But what is important is the depth of the ocean. Depth of the ocean, जो अंदर जो होता है, जो ताकत हमारे अंदर होती है, और हम सब में वो ताकत है। मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे, I want to share with you a Sanskrit श्लोक। आमंत्रम अक्षरो नास्ति नास्ति मूलम औषधम, अयोग्य पुरुषो नास्ति योजकास्तत्र दुर्लभा। Let me explain what that means. Amantra Vakshara Nashti means there is not a single mantra, there is not a single alphabet from which a mantra cannot be made. Yani aisa koi akshar nahi jisse ek mantra nahi banaya ja sake. Amantra Vakshara Nashti. Nashti Mulam Alashudam means that there is not a single root of a tree. Aisa koi jadi bhuti nahi jahan pe hum kuch, jisme se hum kuch aushad nahi bana sake. There is not a single root of a tree or plant of a tree from which we cannot make a medicinal herb according to Ayurveda. Ayurveda ko mana jata hai fifth Veda. Char Ved hota hai na, usme se panchva Veda Ayurveda ko mana jata hai. So there is not a single root of a tree from which a medicinal herb cannot be made. Ayogya purusho nashti. There is not a single individual who does not have the potential of greatness. Aisa koi insaan nahi jisme wo जिसमें योग्यता नहीं हो। योजकास्तत्र दुर्लभ का मतलब यह है कि ऐसा इंसान मिलना
बहुत दुर्लभ है और नायाब है. इट्स वेरी रेयर टू गेट अ ह्यूमन बीइंग हु इज एबल टू मेक द मंत्र आउट ऑफ द अक्षर, हु इज एबल टू मेक द मेडिसिनल हर्ब आउट ऑफ द रूट. इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड द मैन हु इज एबल टू गेट द ग्रेटनेस आउट ऑफ एवरी इंडिविजुअल. इंसान में जो योग्यता है उसमें जो ग्रेटनेस है उसको निकालने वाला जो है वो बहुत नायाब, बहुत मुश्किल है मिलना. तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ऐसे गुरु को आप ढूंढिए. दो चीजें हैं ना जी, एक है इंसान और उसका मैसेज, और दूसरा है मार्केटिंग. सो फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट है और पैकेजिंग है. ये इंसान जो आपको दिख रहा है ये प्रोडक्ट है, ये सब जो है ये पैकेजिंग है. दोनों जरूरी, लेकिन जो मैं मानता हूं वो ये है कि मैसेज जो है वो ज्यादा जरूरी है. तो मेरा मैसेज ये है कि हर इंसान को अपनी लाइफ को रिस्पॉन्सिबिलिटी, ओनरशिप, अपनी जिम्मेदारी लेनी चाहिए. ये नहीं कि वो किसी और पे वो निर्भर हो. आत्मनिर्भरता जो मोदी जी कहते हैं वो मैं बिल्कुल ही इंडिविजुअल बेसिस पे ले रहा हूं, कि हम अपने लाइफ को ये देख, हम ये ना देखें कि वो गलत क्या कर रहा है. क्योंकि अगर हम किसी के भी प्रति अगर हम उंगली हम ये पॉइंट कर रहे हैं तो ये हमें याद रखना चाहिए कि ये तीन उंगली जो है वो हमारे तरफ पॉइंट कर रही है. तो अपने अंदर देखें, अपने भीतर देखें कि हमको क्या करना चाहिए बदलने के लिए. बिकॉज लाइफ इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ हु यू आर. लाइफ जो है वो एक आईने की तरह है. अगर आपके पास उतना पैसा नहीं है जितना आपको चाहिए, अगर आपके पास वो खुशी नहीं है जो आपको चाहिए, इसका मतलब ये है सिंपल कि आपको अपने अंदर अपने भीतर कुछ बदलना है ताकि लाइफ आपकी वही हो जो आप हो. जो गांधी जी ने कहा था, बी द चेंज यू विश टू बी. तो ये मेरा मैसेज है. और मेरा मानना ये है कि आप, हमारा मैसेज जो है वो ज्यादा जरूरी है मार्केटिंग से, कि कितने व्यूअर्स है, कितने वो है, उस पर नहीं ध्यान देना चाहिए. हमें ध्यान देना चाहिए कि हमारा मैसेज क्या है और क्या वो सच है और क्या वो लोगों का भला करेगा. सर आपको क्या लगता है कि आज के जनरेशन में ज्यादा डिप्रेशन में क्यों जाते हैं? जी मुझे ये लगता है कि आज के डेट में ज्यादा डिप्रेशन में लोग इसलिए जाते हैं दो तीन वजह से, और दो तीन वजह जो है मैं बताना चाहता हूँ, तीन वजह बताना चाहता हूँ. नंबर वन ये है कि लोगों का हालात जो है, लोगों की जो सिचुएशन है वो ऐसी है कि वो मैन इज अ सोशल एनिमल. और जब से कोविड आया है लोग क्या कहते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग. लोगों को आपस में मिलजुलना अच्छा लगता है, लोग को बाहर जाना अच्छा लगता है, लेकिन ये हालात ऐसी हो गई है कि वी हैव टू रिमेन अवे फ्रॉम ईच अदर. तो इसमें एक कारण है. मैन इज सोशल बट वी हैव टू बी सोशल डिस्टेंस्ड, ये एक कारण है. दूसरा कारण ये है कि लोगों को अपने ही माइंड को मास्टर या कंट्रोल करना आता नहीं है. लोग ज्योग्राफी पढ़ते हैं, लोग मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, ये पढ़ते हैं, वो पढ़ते हैं, लेकिन माइंड कंट्रोल नहीं पढ़ते, माइंड मास्टरी नहीं पढ़ते. लोगों को अपना माइंड को अपने काबू में करना वो पता नहीं है. ये बहुत जरूरी है, इमोशनल कंट्रोल. इसलिए मेंटल हेल्थ इश्यूज इतने सारे होते हैं. तो एक है सोशल, दूसरा है मेंटल हेल्थ, और तीसरा कारण जो मैं मानता हूं जिसकी वजह से ये डिप्रेशन ज्यादा बढ़ रहा है वो ये है कि लोगों को ये इजी हैक्स पता नहीं है. हैक्स जो कहते हैं वो है टेक्निक कि वो किस तरह से इमीडिएटली जब नीचे जाए तो ऊपर आ जाए, बाउंस बैक करे. वो दूसरों पे निर्भर रहते हैं, खुद पे वो आत्मनिर्भरता नहीं होती है कि हम कैसे वापस आ जाए, हम अपने माइंड के लीडर कैसे बने, हम अपने लाइफ के लीडर कैसे बने, वो किसी ने सिखाया नहीं है. सर आपने कई सिचुएशन को देखा है, फिलहाल के लिए अगर बात करें तो एक ऐसा समय था कि सब कुछ लाइफ नॉर्मल चल रही थी, अचानक पेंडेमिक आता है जी, सब कुछ बदल जाता है, फिर अब एक बार फिर से लोग इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं जी. तो आगे आपका ऐसा क्या विजन होगा, क्या चीज लेके चलेंगे? पब्लिक की, आम जनता की जिम्मेदारी आप पे भी है, तो कुछ नया कुछ क्या करेंगे आप? मैं क्या करूंगा खुद? हाँ देखिए, मैं क्या करूंगा उसके पहले ये बताना जरूरी कि मैं क्या कर रहा था.
इसके पहले मैं क्या कर रहा था वो सिर्फ ये था कि मैं कंपनीज के साथ काम कर रहा था, तो मेरे 250 कंपनियां हैं, वो 250 कंपनीज विथ हुम आई हैव हु आर माय क्लाइंट्स, आई वर्क विथ एग्जीक्यूटिव्स, जो टॉप लेवल के एग्जीक्यूटिव्स हैं, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, याहू, अमेज़न, मैरियट होटल, ताज होटल, कोका कोला, अलग अलग कंपनियों के साथ जो एग्जीक्यूटिव्स हैं वहां पे करते काम करते हैं, उनके साथ मैं काम कर रहा था कि और मेरी टीम के साथ, मेरे पास एक टीम है 40 से ज्यादा बिहेवियरल साइंटिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट, सब लोग मेरे साथ काम कर रहे हैं, तो ये पूरी दुनिया में घूम रहे थे हर जगह पे, और उनके साथ वो काम कर रहे थे कि वो कैसे अपना प्रोडक्टिविटी बढ़ाए, यानी कि जो काम कर रहे हैं उसकी जो अपनी क्षमता वो बढ़ाए ताकि वो काम अच्छा करे, ज्यादा बेहतर करे, दे शुड इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी। सो आई वाज वर्किंग विद दिस पीपल, बट देन मैंने रियलाइज किया जब पेंडेमिक हुआ कि पहले तो मेरा पूरा यूरोप का बिजनेस फट हो गया, 80% मेरा बिजनेस यूरोप और अमेरिका में हो रहा था, मैं ट्रैवल ही नहीं कर पाया तो क्या बिजनेस करूंगा, तो बी टू बी बिजनेस यानी कि बिजनेस टू बिजनेस मेरा बिजनेस चल रहा था, मैंने बी टू सी शुरू किया, बी टू सी यानी कि मैं आज भी एक स्टार्टअप कर रहा हूं जहां पे मेरा सारा नॉलेज जो है उसको मैं डिजिटाइज कर रहा हूँ, ये सारी चीजें मुझे बहुत, मेरे लिए बहुत नई है, ये मैं कंप्यूटर वम्प्यूटर कुछ नहीं समझता, हा? मैं सिर्फ इंसान समझता हूँ, दिमाग समझता हूँ, मन समझता हूँ, तो मैंने अभी इस पे काम किया है, मेरी पूरी टीम है, लोग हैं इस पे काम कर रहे हैं कि ये पूरा नॉलेज जो है वो डिजिटाइज करके हाउ टू बी हैप्पी, इंजीनियर्स को हम सिखा रहे हैंपीनेस, इंजीनियर्स बोलते हैं इसका प्रोसेस क्या है, क्या हैप्पीनेस डेफिनेट है, उसको मेजर कैसे किया जा सकता है, वो सारी चीजें हैं हमारे पास। हम ये चाहते हैं कि आम इंसान के पास ये पहुंचे ये इंफॉर्मेशन कि खुद को, खुद की लाइफ को आप हैप्पी कैसे बनाया जाए, आप अपने आप को खुश कैसे करें, और ये खुशी जो है ये लॉन्ग टर्म खुशी होनी चाहिए, ये नहीं कि शॉर्ट टर्म जो है, तो हाउ टू हैव सस्टेन्ड हैप्पीनेस, इसका एक पूरा सिस्टम बना रहे हैं और एक कंपनी हम शुरू कर रहे हैं। आम जनता तक पहुंचने के लिए क्या आपका तरीका होगा, कैसे पहुंचेंगे जी? एक ही तरीका है आज के डेट में, वो है कंप्यूटर्स, वो है ऑनलाइन, आखिर में और कोई तरीका नहीं है। हम डिजिटल मीडिया आपके अकॉर्डिंग क्या है? डिजिटल मीडिया तो हम उसमें तो बिल्कुल नादान है, हम उसको बिल्कुल जानते नहीं है, हा? लेकिन हम ये जानते हैं कि अगर कुछ हम, कुछ हमारे पास है जो वैल्यू का हो, जिससे कुछ लोगों का फायदा हो, वो इमीजिएटली लोग लेते हैं, और हमने सुना है कि कुछ चीज़ें ऐसी जो है वो वायरल हो जाती हैं, तो अगर हमने, हमारे सोच बहुत सिंपल है जी, अगर कोरोना वायरल हो सकता है, कोरोना वायरस हो सकता है, तो खुशी वायरस के लिए हो सकती है, ये खुशी जो है इसको वायरल बनाना ये हमारी जिंदगी का मिशन है कि मेक हैप्पीनेस गो वायरल। जिस तरीके से बड़े कॉमेडियन एक काम करते हैं लोगों को हंसाने का, लेकिन आप बिल्कुल यूनिक काम कर रहे हैं, आप कॉमेडी नहीं करते, आप अलग तरीके से लोगों के मन के अंदर, चाहे वो कितना भी डिप्रेशन में, उसको हंसी लेके आ रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। आपका ये जो कह रहा है ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि काबिलियत को पहचानना काबिलियत से बड़ी काबिलियत होती है, तो ये मैं कह रहा हूं आपसे कि कॉमेडी जो है वो क्रोसिन की तरह है, या क्या बोलते हैं उसको, डोलो, डोलो खाते हैं लोग, सुपरफिशियल, तो उसके डीप अगर जाएंगे आप लीजिए आयुर्वेदा, आप लीजिए जो होम्योपैथी है, जो नेचुरोपैथी है, जो इतने सालों से आयुर्वेदा 5000 साल से चल रहा है अपने देश में, हमारे देश में, तो अगर जड़ तक जाना हो तो वो ये है कि आप उसके अंदर एक जनरेटर बिठाओ हर इंसान के अंदर, एनआरजी, एनर्जी बोलते हैं ना, तो उसको ऐसे एनआरजी अगर बोला जाए तो नेचुरल रिस्पॉन्सिव जनरेटर, यानी कि खुद के अंदर एक एनर्जी होनी चाहिए, ऊर्जा होनी चाहिए, और आपके अंदर वो एनर्जी होनी चाहिए कि आप किसी मोटिवेटर के पास ना जाए, क्या मोटिवेटर स्पीकर इतने सारे होते हैं, तो मैं ये कह रहा हूं कि आपके खुद के अंदर ये मोटिवेशन होनी चाहिए कि आप जब भी आप डाउन हो आप अपने आप को अप कर दे, एनर्जी आप अपनी बढ़ाए, ये हम चाहते हैं। मेरा उद्देश्य, मेरा लक्ष्य, मेरा जो विजन है इस प्लैनेट का, वो सिर्फ ये है कि 8 बिलियन लोग जो है इस प्लैनेट के वो खुश रहे, ये मेरा विजन है। और वो कैसे होगा, वो यही वैसे ही होगा जब ये 8 बिलियन लोग, ये कुछ सिद्धांत,
कुछ टेक्निक्स ऐसे सीखे. इसमें तीन चीजें हैं, विल, स्किल, थ्रिल. विल यानी कि माइंडसेट, अपना माइंड कुछ इस तरह से सिखाए, अपने काबू में लाए. स्किल, स्किल यानी कि काबिलियत, अपनी काबिलियत जो है वो उसको बढ़ाए. थ्रिल, थ्रिल यानी कि एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन यानी कि बहुत लोग हैं जो सब जानते हैं लेकिन कर नहीं पाते क्योंकि स्ट्रेस में आ जाते हैं. तो स्ट्रेस से हटकर जो करना है वो करें, डिसिप्लिन. तो ये तीसरी चीज है, एग्जीक्यूशन, एक्शन. तो मन, काबिलियत और एक्शन, ये तीनों चीजों को अपने काबू में करके आगे बढ़े. और देखिए, कभी कभी खुशी कभी गम, करण जो हमने कहा था वो तो हमेशा होगा. गम कभी जाएगा नहीं अपने लाइफ से, लेकिन हमें ये आनी चाहिए, ये काबिलियत होनी चाहिए कि हम गम से कितनी जल्दी बाउंस करें, वापस आ जाए और सबको संभाले, अपने आप को और दूसरों को. सर, आपको नहीं लगता कि अभी जो आजकल के जो जनरेशन के हैं वो सात्विक से दूर होते जा रहे हैं, ये भी एक कारण हो सकता है? बिल्कुल, मन की शांति ना हो. और मन से, माँ से मन और माँ से मंत्र में क्या डिफरेंट है? हाय हाय, क्या सवाल है आपका. माँ से मन और माँ से मंत्र में क्या अंतर है? अंतर है, और ये दोनों मिल गई एक पहले शांति होता था. ओके, वेरी गुड, सुपर जी. देखिए कि मैं ये मानता हूँ, ये मेरा अनुभव है और जो मैं थोड़ा बहुत पढ़ा है लाइफ के बारे में. मैं हमारा अध्ययन हुआ है, वी हैव डन रिसर्च ऑन 450 डिफरेंट सोर्सेस, रिलीजन, न्यूरोसाइंसेस, मैनेजमेंट, साइकोलॉजी, पॉजिटिव साइकोलॉजी, हिस्ट्री, सोशल साइंसेस, ये सारे फील्ड्स में हमने रिसर्च किया है. और ये रिसर्च से हमने ये देखा है, हमारा रिसर्च का जो लक्ष्य था, जो पर्पस था, वो ये देखना था कि इंसान खुशी कैसे पा सकता है, लॉन्ग टर्म खुशी. और हमने ये देखा कि इंसान जो है खुशी जो पा सकता है वो अपने निर्णय से पा सकता है, डिसीशन. Decisions determine destiny. और जो निर्णय हम लेते हैं उससे हम कर्म करते हैं. हर कर्म के पहले निर्णय होता है. तो कर्म जो होता है वो है एक्शन. तो हम जो कहते हैं वो हमारे शास्त्रों में कहते हैं ये कि कर्मा इज डेस्टिनी. ओके, कर्मा लोग समझते हैं अरे कर्म, अगर कर्म की बात है तो वो डेस्टिनी की बात, लेकिन कर्म जो है वो एक्शन है, वो हमारे नियंत्रण में है. तो हम अगर निर्णय करेंगे कि हम सही कर्म करें तभी तो हमारा डेस्टिनी सही होगा, तभी तो हमारा जो जिंदगी है वो सही होगी. तो ये बहुत जरूरी है कि हम जो कर्म करें वो सही हो. तो आप सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं. और जितना हम दूर जाएंगे उस सही कर्म करने से उतना ही हमें गलत रिजल्ट मिलेगा. एक्शन गिव्स रिजल्ट, वेरी सिंपल. If you do wrong action, you get wrong result. और दूसरी बात जो आपने कहा मन और मंत्र के बारे में, मन को काबू करने का एक यंत्र है मंत्र. One tool to control the mind is mantra. Mantra is affirmation. Mantra is एक वाक्य जिसको आप दोहराएंगे. मंत्र को आप दोहराते हैं ना, this repetition. But repetition with emotion as an incantation will create a change in your mind. For example, मैं आपसे ये कहता हूँ, मैं मेरे साथ ये हुआ था, मैं कहानी कहता हूँ. मैं 10 साल का था, मैंने ये कहा, मैंने अपने दादी से कहा कि अरे मुझे ये नहीं आता, मुझे मैं ये नहीं कर पाऊंगा. तो उन्होंने मुझसे कहा कि ऐसा मत कहो, don't say that. I can't do it. आप जब भी कुछ कहोगे दे विल से तथास्तु, तथास्तु मीनिंग इट विल हैपन. I said, oh my God, मैं अकेला हूँ, 33 करोड़ देवी देवता है, 33 गॉड गॉडेस अगेंस्ट मी, हाउ कैन आई स्टार्ट अ चर्च. सो एवर सिंस दैट डे आई स्टार्टेड सेइंग गुड थिंग्स एंड गुड थिंग्स स्टार्टेड हैपनिंग.
क्योंकि जब भी मैं कहता आई कैन डू इट, मैं ये कर पाऊंगा, मैं ये, तो वो कहते तथास्तु तथास्तु तथास्तु, अरे वो ना रहा. एंड व्हेनेवर थिंग्स डिड नॉट हैपन आई रियलाइज दैट आई हैव टू लर्न समथिंग, मुझे कुछ सीखना है ताकि वो हो. तो ये जो मैं कहता हूं वो है मंत्र. इफ आई रिपीट इट टू माई सेल्फ, बिलीफ क्रिएट्स रियालिटी. तो मंत्र जो है इट अफेक्ट्स द माइंड. तो मन को काबू करने के लिए और मन को सही दिशा में लेके जाने के लिए मंत्र की बहुत जरूरत होती है.